उबाल आ रहा है देख लो ना, तो बाद में बोलेगा कि उबाल नहीं आ रहा है इसमें। हेलो आपका कब देना पड़ेगा? कोई बात नहीं, तो कल हाँ कल दे देंगे, परसों ही हम लोग ठीक, फिर कल गाजर हलवा तैयार करेगा, कल ले लीजिए, कोई बात नहीं। ठीक है, मावा तो नहीं लेना हो रहे हैं, कितना है भी ना, जितना लिखवा दो उतना पहुंच गया घर। हाँ 40 किलो जितना लिखवा था, 40-50 जितना लिखवा था, छेना मावा सारा जालिया, बस जालिया। हाँ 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 कोई बात ना, जोड़ जोड़ ठीक। तो बाढ़ सही आ रहा है ना भाई साहब? बना ले वीडियो में, बना रहा है ना। ये कितने में होना चाहिए कंट्रोल? वो कितना ना देखो, तो आपका 80 पर चल रहा है, दोनों करे तो 80 पर चलाओ। अच्छा 100 पर चल रहा है तो 100 पर चलाओ। अच्छा 100 से ज़्यादा मत करो। अच्छा। और ये मुंडी यहाँ से तो होगी क्या? ये मुंडी करनी होगा कहाँ से होगी? मंदी करना है तो वाल को बंद कर दो। आप आधा चाहिए, आधा कर लो, पूरा बंद करना है, पूरा वाल बंद कर दो। अगर ज़्यादा हो गया काटा यहाँ से निकाल दो। परात फ्रूट ले ये धागा पूरा परात खा ले, परात खोएगी। हाँ आपका बहुत भी छोटी को जगह कम है, यहाँ पर जगह बहुत कम है। हाँ ये फरसात रहना चाहिए कढ़ाई में, हैं? और ज़्यादा ऊँचा रहना चाहिए। अब इसी में इतने में कैसे आएगा? पर भी तो और टूटेगी। और बिगर बलौरी चला ले तो बढ़िया रहेगा, इसमें ये जगह बच जाएगी। आप पूरा पानी जाएगा अंदर वाला। हाँ डाल लेंगे, ईट डालें, डाल लेंगे। ये तो बिना बलौर के चलेगा। बिगर बलौर चला लेंगे तो बढ़िया रहेगी, जगह बच जाएगी। सूखा लकड़ बिना हैं? लकड़ सूखा है, फ्राप बिना बलौर का सही रहेगा। स्टीम बढ़िया बना रहा है, ना तो बलौर लगवाएंगे तो इतना करना पड़ेगा, फिर जगह नहीं है इधर। ये कढ़ाई आपने इधर क्यों ना करी? यहाँ वो तो उठा के आप रख लो, इतनी तो बस भर जगह हो जाएगी। उठा के आप रख लेना, इतनी तो इधर रखनी है ना कढ़ाई। ये यहाँ नहीं है कढ़ाई। अभी बना लो, वहाँ पकड़ देंगे। हाँ ये आपने वहीं वहीं चालू कर दी ना। दोनों चल नहीं भाई, दोनों चल रही है, बल्ले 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 हो गई। बल्ले बल्ले हो गए भाई। दादी की बेबे गोद दी तुमने बहन चोद आ दादी ये मैं पलटा मारना हूँ, मैं मारना पड़ेगा। वो अपने आप मारेगा, ये उल्टा होगा। हाँ जरूरी ना है या बंद भी कर सका, वो भी चला सका। अच्छा ये तो दूध ये अब्बल दोनों ये चला ले। चेक करके दो। हाँ दोनों चला ले, दूध अब्बल हो जाए। हाँ हाँ ए भाई मारी वीडियो क्यों बना रहा सर? ना थारी ना बना रहा। ना भाई मारी मशीन की बना ली, मारे इनकी बना ली। क्या बोल रहे? इसमें कभी नहीं मावा को पकड़ेगा। हैं? इसमें ना, हाँ इसमें कभी मावा को नहीं पकड़ेगा कि 2 डिश है इसमें, और स्टील का है ना, उसमें 1 डिश है। हाँ वो तो उसमें शर्त लग जाएगा कौन मावा पी लाई? पकड़ना। लाड लगेगा। क्या खोआ? अरे धर ले, पलटी तो लिया घर काट दे के करे
थोड़ा कर ले पूरा तो तसला काम दे देगा उस तरह तो तसला साफ कर ले तो ले उसने वो नहीं, ये चाहिएगा उधर, हैं ये चाहिए ये। चलो वो अच्छी हो जाएगी इसमें जिंदगी भर नहीं पकड़ेगा ना, नहीं स्टील वाला है ना, हाँ उसमें लगता है सिंगल डिश रहता है, उसमें पकड़ लेगा। फिर ये केक है ठीक है स्टील की क्या है कुछ भी नहीं ये ठीक तो है हाँ ठीक है। फिर वो तो दे दे प्रसाद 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 ले ये प्रसाद बांटेंगे ले प्रसाद प्रसाद दे मेरे तो दे चढ़ा इस बार प्रसाद बांटो उल्टी भी लिया ये खोआ के ऊपर वाले, लगा है नीचा नीचा लगा खोआ ये उल्टा खुंडा है इसमें इसमें नहीं लगेगा, क्यों इसमें डबल डिश है यार भाई साहब, इसमें नहीं लगेगा। इसमें पहले प्रसाद चढ़ाओ तब काम शुरू करो। प्रसाद ले रहे हैं ना फिर एक बार चालू का करके देखिए ना अभी तो बटेगा प्रसाद है प्रसाद ले रखे हैं भाई अरे कितना प्रसाद नहीं खाओगे बजरंगबली महाराज में चढ़ाओ ढेर लगा है ये उल्टा लगा है देख हां ये उल्टा लगा है देख लग रहा है लग रहा है हां निकलेगा तो खा लगेगा ना उसमें। उस दादा का तो फोटो ले ले वो पर